सीपीयू हम फटाफट चेक करेंगे कितना ले रहा है अभी। अगर अभी रीडिंग बढ़ गया या 144 से नीचे आ गया तो 100% सीपीयू रिमूव करना पड़ेगा। देखो अभी कितना आ गया, सीपीयू रिमूव करना पड़ेगा। दिख रहा है? चलो सीपीयू रिमूव करेंगे, फिर उसके बाद एक मोड क्लिक करने पर